अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद है इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। तो दोस्तों ये देखें माशाल्लाह चूज़ा अभी दिन ब दिन बढ़ रहा है। ये अभी निपल में पानी कैसे पी रहा है देखो। अभी ये माशाल्लाह मशीन का प्लेट में भी लग रहा है, क्यों अभी बड़ा हो गया ना। पहले तो मशीन का इसका पहुंचता नहीं था ऊपर, मशीन ऊंचा ऊंचा था। तो अभी माशाल्लाह दिन ब दिन बढ़ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी 8 दिन उम्र हो गई आज। तो दोस्तों ये चेक करें माशाल्लाह, इसने वज़न भी बहुत बेस्ट दिया हमको। पहली वीडियो में मैंने आपको बताया इसका वज़न भी, वो वज़न करके भी दिखाया आपको। तो माशाल्लाह चूज़ा जो है ना बस बहुत ज़बरदस्त हो रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। वही जैसे जैसे बढ़ रहा है इसकी हम जैसे जैसे चूज़ा बढ़ रहा है हम इसकी वेंटिलेशन जो है ना बढ़ा रहे हैं। तो ये मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ कि इसका वेंटिलेशन लाजमी बढ़ाना चाहिए और बढ़ाना पड़ेगा। क्यों? हवा के लिए। जब इसको हवा मिलेगी इसका वज़न बेहतर होगा। तो ये मैं आपको दिखा देता हूँ वेंटिलेशन भी। ये देखें, पहली वीडियो आप देखेंगे तो उसमें आपको कम नज़र आएगी। ये अभी इसका वेंटिलेशन ज़्यादा कर रहे हैं आस्ता आस्ता। वो पंखा जो है वो भी बढ़ा रहे हैं। ये देखें बड़ा पंखा चल रहा है साइड में, और 2 पंखा सामने चल रहा है, यानी 3 पंखा बड़ा चल रहा है अभी इसमें। तो माशाल्लाह चूज़ा जो है ना बहुत ज़बरदस्त दिख रहा है अभी। तो इंशाल्लाह दोस्तों मैं आपको पूरे फ्लाक की इंफॉर्मेशन दूंगा इंशाल्लाह। आपसे गुजारिश है बस चैनल का विज़िट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया।